तो गाइस हमारी ये न्यू प्रोजेक्ट RX 100 डिलीवरी के लिए लगभग रेडी हो चुकी है। तो इसका जल्दी डिलीवरी का टाइम है अब। तो फाइनल गाड़ी रेडी हो चुका है, बस इसमें अब सीट और टैंक और पैनल लगाना बाकी है। और साइड से देख सकते हो टूटी पंप का कवर इसमें डालना बाकी है। बाकी फुल्ली डिस्क ब्रेक इसमें इंस्टॉल हो गया, न्यू कैलिपर्स, न्यू मास्टर सिलेंडर, ये सब हो चुका है। बस इसको फाइनल फिनिशिंग काम करके देना हमें। अभी देखते हैं इसका पेट्रोल टैंक आपको वीडियो में दिखाएंगे कैसा है। और पीछे से भी देख सकते हो नंबर प्लेट भी सब गंदा हो चुका है, न्यू फिटिंग है जबकि। तो अभी देखते हैं फाइनल इसका लुक देते हैं। रियर सॉकर अभी चेंज होने का कुछ काम बाकी है। तो फिलहाल ये बाइक अभी टेस्ट ड्राइव पे है कि क्या क्या इसमें प्रॉब्लम अभी है, पिकअप कैसा आ रहा है कैसा नहीं। तो इंजन का साउंड भी काफ़ी अच्छा है। अगर इंजन का साउंड और पिकअप का वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताओ जल्दी से।